ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. محترم علماء الكرام، بزرگو دوستو، نوجوان ساتھیو، برطانشین ماں اور بہنوں، پیارے بچوں، مقامی جمعیت اہل حدیث مدن پورا کی طرف سے اس مسجد میں آپ نے مسلسل کئی مہینے کے عرصے میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات جو اس امت کی مائیں ہیں، ان کی سیرت پر آپ نے گفتگو سنی، اور آج اسی سلسلے کی یہ آخری کڑی ہے. اور مجھے یہ حکم ملا ہے کہ اس سلسلے کی آخری کڑی کو میں آج آپ کے سامنے پیش کروں. اللہ کے نبی کی کے نکاح میں آنے والی آخری بیوی حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ عنہ کی سیرت آج آپ کے سامنے بیان کر. میرے بھائیوں، سب سے پہلا اور سب سے بڑا سوال تو یہی ہے کہ ضرورت کیا ہے؟ اللہ کے نبی کی بیویوں کے حالات پر ہمیں گفتگو کرنے کی یا بات کرنے کی یا پروگرام کرنے کی ضرورت کیا واقعی میں ہے؟ ایک انسان صحت مند ہوتا ہے تو نارمل کھانا اسے اس کے لیے کافی سب، مگر ایک انسان جب کمزور ہوتا ہے تو ڈاکٹرز جو ہیں وہ اسے سجیسٹ کرتے ہیں کہ صاحب اسے طاقت کی چیزیں کھلا، یہ کمزور ہے. آج ہمارا معاشرہ ایمانی اعتبار سے کمزور ہے، اور خاص طور سے اگر ہم معاشرے کی بات کریں تو معاشرہ بنتا ہے گھر سے، اور گھر بنتا ہے عورت سے. آج ہم اور آپ غور کریں کہ عورتوں کے اندر جو بگاڑ ہے، جو بے دینی ہے، اس کا سولوشن کیا ہے؟ ہمارے پاس ایک بڑا طبقہ امت کا ایسا ہے جس کے یہاں عورتوں تک دین کی باتیں پہنچانے کا کوئی میڈیا بھی نہیں. جمعہ کے خطبے پر پابندی ہے، عیدین کی نماز میں جانے پر پابندی ہے،
दीनी प्रोग्राम वगैरह में औरतों का इंतजाम उनके यहाँ ना के बराबर होता। अब जाहिर है वो औरतें दीन की मालूमात कहां से हासिल करें। हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इसका इंतजाम है, अक्सर मस्जिदों में इंतजाम। अभी मैं आजमगढ़ में एक जगह गया था, बड़ा मशहूर इलाका है शाहपुर मुगलानी, आपको जानकर हैरत होगी, अहले हदीस बस्ती है पूरी, दो बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं, लेकिन बरसों से मस्जिद में औरतों का इंतजाम नहीं। ईद की नमाज में भी औरतों की जमात अलग होती थी, कोई औरत नमाज पढ़ाती थी उनकी जमात अलग होती। इत्तेफाक से मेरा एक प्रोग्राम था मन तकरीबन 5-6 महीना पहले, जब ये बात मेरे सामने आई मैंने कहा बहुत गलत बात है, तो आप अहले हदीस हैं, आपको ये बात बताने की जरूरत है कि आपको औरतों के लिए इंतजाम करना चाहिए, और आपने ये जो तरीका निकाला कि इलेम में औरतें अलग जमात करेंगी, ये तरीका कहां से आया। अल्लाह के नबी के दौर से लेकर आज तक इस तरीके का कायल मुझे कोई आलिम नजर नहीं आया जिसने कहा कि ये तरीका सही है। औरतों की जमात अगर बिलफर्ज कहीं पर मर्दों की यानी जगह की तंगी है, सिर्फ मर्दों की गुंजाइश है, तो औरतों की अगर जमात अलग होगी तो भी इमामत तो मर्द ही कराएगा। ये सिस्टम है ही नहीं है कि उनकी इमामत अलग होगी और औरतें उनकी इमामत करेंगी। तो इस बार मैं दो चार रोज फिर पहले वहां मैं फिर गया था, तो लोगों ने बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद में इंतजाम भी हुआ है औरतों का, और ईद की नमाज भी इस बार लोगों ने, ईद बकरीद की नमाज भी लोगों ने यानी औरतों के साथ पढ़ी एक साथ। तो हमारे यहां भी हाल बहुत अच्छा नहीं है। आप यहां जुमा की नमाज में औरतों का परसेंटेज क्या है जरा आप निकाल के देखिए। अक्सर घरों की औरतें जुमा की नमाज में नहीं आती, मर्द हजरात तो सारे आ रहे हैं, बच्चे तो सारे आ रहे हैं, औरतें क्यों नहीं आ रही पहले। अब उसमें क्या बहाने हैं कि साहब वो बहू है उसको खाना बनाना है, बेटी है उसके जिंदगी ये काम है, कौन आएगा 60 साल की 70 साल की बुजुर्ग खवातीन है। एक बहुत अच्छी बात है बुजुर्ग खवातीन के आने को मैं गलत नहीं कह रहा, मगर आप ये बताइए कि मौलवी साहब पर्दे पर तकरीर कर रहे हैं, पर्दे की तकरीर सुनने की बुजुर्ग खवातीन को अम्मा को ज्यादा जरूरत है या बेटी को ज्यादा जरूरत है, बहू को ज्यादा जरूरत है। तो हकीकत तो यह है कि हमारे यहाँ की औरतों तक दीन की बातें नहीं पहुंच पा रही जितनी पहुंच रही, जबकि आज ज्यादा जरूरत है दीन की बातें पहुंचाने की औरतों। अल्लाह के नबी का जमाना है, ईमान के उरूज का जमाना है, तकवा के उरूज का जमाना है। उस दौर में जब अल्लाह के नबी के सहाबा ईमान और तकवा के मामले में आइडियल थे, कस्बात में शहीद भी हो रहे हैं, कुरान की आयतें भी नाजिल हो रही हैं, उस दौर में उन हालात में अल्लाह के प्यारे नबी के पास औरतें आती और आकर के कहती हैं ज़हबर रिजाल भी हदीसी का या रसूलल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी आपकी तकरीर तो मर्द हजरात सुनते हैं, आपकी बातें तो सिर्फ मर्द हजरात सुनते हैं, आपकी सारी बातें तो मर्द हजरात लेके चले जाते हैं, औरतों को तो दीन मिल ही नहीं पाता। ये थी तरफ औरतों की तरफ थी कि ऐ अल्लाह के नबी हमें दीन कौन सिखाए, औरतें आकर के रिक्वेस्ट कर रही कि ऐ अल्लाह के नबी हमें दीन की बातें सिखाइए आप। आज उम्महातुल मोमिनीन का कि ये पूरी सीरीज खत्म होगी, जरा आप अपने घर की औरतों से जाकर पूछिए कितनी मरतबा इस प्रोग्राम में हुआ। मेरे भाई हम सब अपने अपने घरों का जायजा लें, हमारे यहाँ इस तरीके के दीनी इज्तिमाआत में और जुमा के खुतबे में औरतों का जाना कोई जरूरी नहीं समझा जाता। क्यों साहब, तफरी की जगहों पर जाना तो हम जरूरी समझते, ऐसा तो नहीं कि तफरी तफरी का कि कोई जगह है, कोई शॉपिंग मॉल है, कोई कोई ऐसी तफरी की जगह है जहां बेटी जा रही है, बहू नहीं जा रही, बहू भी जा रही है, बेटी भी जा रही है, सास भी जा रही है, सारी औरतें जा रही है। दीन का मामला आया, अल्लाह और उसके रसूल की बातों का मामला आया, आपने घर की बूढ़ी औरतों से कह दिया साहब ठीक है वो जुमा में जा रही है, बहू को काम है, आप उसको मैनेज कीजिए, एक दिन जुमा के दिन खाना थोड़ा पहले बना लीजिए। भाई आप मैनेज करना चाहें तो बहुत सारे तरीके हैं आपके पास, मगर आप अपने घर के हालात को खुद कंट्रोल करेंगे नहीं। ये आधा घंटे का खुतबा ये हमारी रूहानी खुराक है, मेरे पास ये हमारी रूहानी गिज़ा है,
ये हफ्ते भर हमारी औरतें दुनिया की गलत बातें और दुनिया की बेहुदा बातें जो उनके दिमाग में सोशल मीडिया के जरिए डाली गई, टेलीविजन के जरिए डाली गई, सीरियल्स के जरिए डाली गई, दीप से दूर करने वाली हजारों चीजें उनके दिमाग में डाली गई, कम से कम हफ्ते में आधा घंटा ऐसा भी तो हो जहां उनको ईमान की बातें कोई बताने, कोई तकवा की बातें बताने वाले। अभी आज मैं बात करूंगा हजरत नमूना की, आप हैरत करेंगे। अल्लाह के नबी की बीवियां वो सब एहतराम के पाबंद, लेकिन मैं जब अल्लाह के नबी की बीवियों की सीरत पढ़ता हूं तो ऐसा लगता है कि एक गुलदस्ता है, एक गुलदस्ता है जिसमें हर फूल का अपना एक अलग रंग है, हर फूल की अपनी एक अलग खुशबू। हजरत मैमूना की एक खासियत मैं आपको बता रहा हूं, हजरत मैमूना अल्लाह के रसूल की बीवियों में एक ऐसी बीवी है जो उन हदीसों को रिवायत करती है जिनको हम टेक्निकल लैंग्वेज में कहते हैं फिकही हदीस, मसले मसाइल वाली हदीस। आप गौर कीजिएगा, कभी हदीसी किताबों आप किताबों को पढ़िए, हजरत मैमूना की जो हदीसें हैं वो अखलाक से रिलेटेड नहीं है, वो आदाब से रिलेटेड नहीं है, वो इस्लाहे मुआशरा से रिलेटेड नहीं है। हजरत मैमूना की हदीसें अल्लाह के नबी के गुस्ल के तरीका से रिलेटेड, हजरत मैमूना की हदीसें अल्लाह के नबी के हज के तरीके से रिलेटेड, नमाज के तरीके से रिलेटेड, इस्तिंजा के तरीके से रिलेटेड है। हजरत मैमूना की हदीसें फिकही मसाइल, मसले मसाइल के मुताबिक 76 हदीसों की रावियां हैं हजरत मैमूना। अल्लाह के नबी से अच्छा ये भी याद रखिए कि हजरत मैमूना को बहुत ही शॉर्ट टर्म मिला है अल्लाह के रसूल के साथ, सन 7 हिजरी में ज़िलकादा, सन 7 हिजरी में हजरत मैमूना अल्लाह के नबी के निकाह में आई है, और रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी में अल्लाह के नबी के इंतकाल। 4 साल में अल्लाह के रसूल से न जाने उन्होंने कितनी बातें सुनी होंगी, 76 हदीसों को उन्होंने याद किया। मोबाइल का जमाना नहीं था, चलो रिकॉर्ड कर लिया बाद में सुन लेंगे, लिखने पढ़ने का जमाना नहीं था, चलो नोट्स बना लिया बाद में पढ़ लेंगे। 76 हदीसें हजरत मैमूना ने अल्लाह के नबी से सुना, याद किया और उम्मत को पहुंचाया। आज हमारे यहां की औरतें मेरे भाई उनको दीन की नॉलेज ना के बराबर, सारी बच्चियां तो जाने रहमानी में नहीं पढ़ती और पढ़ भी नहीं सकती, इसकी बहुत सारी वजूहात है। हमारी बच्चियां पढ़ रही हैं गवर्नमेंट स्कूलों में, कोई इतराज की बात भी नहीं है, ठीक है हमें हक है, हम हायर एजुकेशन दे रहे हैं अपनी बच्चियों, मैं उसको बिल्कुल गलत नहीं करार दे रहा हूं, लेकिन आप ये सोचें कि हमारी बच्चियां पढ़ रही हैं संबीर में, हमारी बच्चियां पढ़ रही हैं सेंट जॉन्स में, अब वहां से उन्होंने ट्वेल्थ किया, फिर ग्रेजुएशन किया, उन्होंने आला तालीम तो उन्होंने हासिल कर ली, दुनिया की तमाम तालीम उनके पास था, मगर उन्हें अल्लाह के रसूल की बीवियों की जिंदगी बताने वाला कोई, उन्हें अम्मा आयशा के तकवा के बारे में बताने वाला कोई, उन्हें हजरत खदीजा की कुर्बानियों के बारे में बताने वाला कोई नहीं। आज जो घरों में बिगाड़ है, मियां बीवी के दरमियान झगड़े हैं, सास बहू के झंझट है, क्यों है मेरे भाई? ईमान नहीं है, तकवा नहीं है, नबी के सहाबा की सीरत नहीं है, नबी की बीवियों की जिंदगी के बारे में हमारी औरतों की मालूम नहीं हो। तो सबसे पहला पैगाम तो मैं आज यही देना चाहता हूं कि इस पर हम थोड़ा सा फोकस करें। आज टेक्नोलॉजी का जमाना है मेरे भाई, आप मोबाइल का इस्तेमाल भी एक अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह औरतें किचन में गई, यूट्यूब के ऊपर कोई अच्छी सी तकरीर, कोई मुस्तना डाले थी तकरीर लगा, किचन में काम भी हो रहा है, तकरीर सुन लिया, आधा घंटे की तकरीर सुन ली, वो आधा घंटे की तकरीर तो सुकून के साथ काम करते हुए उन्होंने सुन लिया, बहुत बड़ी बात है। जुमा के खुतबे में ऐसा अरेंजमेंट करें कि औरतें मस्जिद में आए, इस तरीके का कोई प्रोग्राम हो, इसको लाइटली ना होता रहता भाई मस्जिद में प्रोग्राम, ये औरतों से रिलेटेड प्रोग्राम। अल्लाह के नबी की बीवियां जो इस उम्मत की आइडियल खवातीन, भाई अल्लाह के नबी हम सब के लिए आइडियल है, मगर आप एक आइडियल मर्द है, औरतों के लिए आइडियल तो औरत चाहिए। ये नबी की जो 11 बीवियां हैं ये आइडियल खवातीन है, इनकी जिंदगी में आपको तकवा मिलेगा, इनकी जिंदगी में आपको सादगी मिलेगी। आज हमारे यहां औरतों का क्या हाल है, आज हमारे यहां की औरतों की ख्वाहिश क्या होती है, अपने शौहर से कहती है कि आपने मेरा फला अरमान नहीं हुआ है, आप मुझे कभी मुंबई नहीं लेते गए, मुझे कभी बेंगलोर नहीं लेते गए, आपने मुझे कभी दुबई की सैर नहीं कराई, आपने मुझे फला कपड़ा नहीं दिलाया। आज औरतों की एक मामला तो उनकी जो ख्वाहिशें होती हैं, उनकी जो तमन्नाएं होती हैं, उन सबका ताल्लुक दुनिया से,
मेरे भाइयों, ये बीवियां जिस दौर में थी, आप सोचे अल्लाह के नबी की वैल्यू क्या थी उस समय। सहाबा जान छिड़कते थे अल्लाह के सुनने। उस पूरे मदीना की सोसाइटी में अल्लाह के नबी सबसे टॉप के इंसान थे। सारा मदीना आपको आंखों पर बिठा। एक ऐसे इंसान की बीवियां थी अल्लाह के रसूल की अज़वाज मुतहर, मगर उन्होंने कभी अपने नबी से ये रोना नहीं रोया कि हमें क्यों अच्छे कपड़े नहीं, हमारे घरों में दो महीने चूल्हे क्यों नहीं जल रहे, मदीना के अंदर बड़े बड़े आलीशान मकान है, हम ये छोटे छोटे कमरे। अल्लाह के रसूल के कमरे कैसे थे? कभी आप सीरत की किताबों को देखिए, अल्लाह के नबी की बीवियां जिन कमरों में रहती थी, इतने छोटे छोटे कमरे थे कि रावी कहता है कि जब मैं उन कमरों में जाता था तो मैं हाथ को बढ़ाता था, मैं छत को टच कर देता, छत की हाइट बहुत ज्यादा थी, कोई फर्नीचर नहीं था, कोई पक्का फर्श नहीं था, कोई मार्बल नहीं था, एक मामूली सा बिस्तर रहता था, एक मामूली सा तकिया रहता था, जरूरत के कुछ बर्तन रहते थे, एक टूटे फूटे छोटे छोटे कमरे थे, यहाँ कुरान उतरता था, यहाँ चिमड़ी लाते थे। इन कमरों को जब अब्दुल मलिक बिन मरवान के जमाने में जब मस्जिद नबी की तौसी होने लगी और इन कमरों को तोड़ा जाने लगा तो मदीना के बच्चे बच्चे रो रहे, मदीना के घरों में लोगों की आंखों में आंसू थे, आज आज नबी के घरों को तोड़ा जा रहा है। और सईद बिन मुसय्यिब उस दौर के बहुत बड़े ताबई थे, उन्होंने उस मंजर को देख करके कहा कि काश इन कमरों को बाकी रखा जाए और आने वाली नस्लें देखें कि मोहम्मद अरबी ने कैसी जिंदगी गुजारी थी और आपकी बीवियों ने कैसी जिंदगी गुजारी। अल्लाह के रसूल की बीवियों के हालात जिंदगी हमारी औरतों को जानने की जरूरत है। आपने पूरी सीरीज सुनी है, उसमें हजरत खदीजा के हालात आपने देखे। हजरत खदीजा की जिंदगी में हमें यह मिलता है कि शौहर के ऊपर जब टेंशन आए, शौहर के ऊपर जब मुसीबतें आए तो बीवी का रोल क्या हो सकता है। अल्लाह के नबी पत्थर खा रहे, किसके लिए खा रहे भाई? आपका अपना कोई मफाद है? आपको कोई दौलत मिलने वाली है? कोई दुनिया में शोहरत मिलने वाली है? बस एक ही दर्द है कि अल्लाह के बंदे अल्लाह के रास्ते पर आ जाए, चल न सके। इतनी दर्द थी अल्लाह के नबी के अंदर लोगों के ईमान लाने की कि अल्लाह ने कुरान के अंदर कह दिया कि ऐ नबी, कहीं आप अपनी जान को जोखिम में न रखता है। فَلَعَلَّكَ بَاقِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَصَبًا। اے نبی، اگر یہ لوگ ایمان نہیں لاتے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اپنی جان کو جوکم میں ڈال دیں، آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں۔ لیکن لوگ کیا کرتے تھے؟ میرے نبی کو پتھر مارتے تھے، میرے نبی کو شاعر کہتے تھے۔ کبھی کبھی نا فزیکل، کوئی آپ کو فزیکلی تکلیف پہنچائے، اس سے بڑی تکلیف کیا ہوتی ہے؟ مینٹل تکلیف ہوتی ہے۔ آپ کام اچھا کریں، آپ کا مشن اچھا ہو اور لوگ آپ پر اعتراض کریں، لوگ آپ کے کیریکٹر پر کیچڑ اچھالیں، وہ جو تکلیف ہوتی ہے میرے بھائی، وہ ناقابل برداشت ہے۔ اللہ کے نبی دکھوں کا ایک پٹارا لے کر جب اپنے گھر جاتے تھے تو آپ کی وفادار بیوی حضرت خدیجہ اپنے مسکراہٹوں میں ان غموں کو دور کر دیتی۔ اسی لیے جب حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا، اللہ کے نبی بہت غمگین ہوئے، آپ کی آنکھوں میں تب بہت آنسو آئے۔ سیرت کی کتابوں میں اس سال کو عام الحزن کہا گیا جس سال آپ کی بیوی خدیجہ کا انتقال۔ تو یہ انٹرنل سپورٹ بہت ضروری ہے، زمانے کے مسائل سے لڑنے کے لیے، زمانے کی پرابلم سے لڑنے کے لیے انٹرنل سپورٹ، گھر کے اندر کا سپورٹ جو ایک بیوی دے سکتی ہے وہ بہت ضروری ہے۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا، ان کے پاس دولت ہے، اچھا کاروبار ہے، عالیشان بلڈنگ ہے، نوکر ہے، چاکر ہے، مگر گھر کے اندر ایک ایسی بیوی ہے جو اذیت دے رہی ہے، جو ذہنی طور پر تکلیف دے رہی ہے۔ وہ دنیا کی دولت اس انسان کو سکھی نہیں رکھ پائے۔ اور ایسے بھی لوگوں کو دیکھا گیا کہ پریشان حال ہے، مزدور ہے، غریب ہے، مگر گھر میں ایسی بیوی ہے جو مسکرا کر استقبال کرتی ہے، جو اپنی باتوں سے اس کے غموں کا مداوا کرتی ہے، اپنی مسکراہٹوں سے اس کی تکلیفوں کو دور کرتی ہے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی بیوی ہے۔ یاد کرو، اللہ کے نبی کے اوپر قرآن کی پہلی وحی نازل ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر نبوت کی ذمہ داری ڈال رہا ہے، آپ گھبرائے گھبرائے گھر آتے ہیں، حضرت خدیجہ سے کہتے ہیں مجھے کمبل لا کر کے دے دو، خدیجہ کمبل لا کر کے دیتی ہیں، آپ فرماتے ہیں، پورا واقعہ سناتے ہیں اور آپ کہتے ہیں انی خشیت علی نفسی، اے خدیجہ مجھے یہ ڈر ہے کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں، کہیں میں برباد نہ ہو جاؤں، کہیں میں ختم نہ ہو جاؤں۔ ذمہ داری کا بوجھ اللہ کے رسول کو پہچانا،
अब ऐसे मौके पर हजरत खदीजा की आरोह निकले अल्लाह शौहर टेंशन में और हजरत खदीजा लाई रहे शौहर के हालात जितना बीवी समझती है दुनिया नहीं समझ सकती। दुनिया को इंसान का बात जाहिर देखती है, बीवी तो बातें नहीं जानती। हजरत खदीजा अल्लाह के रसूल को अच्छी तरीके से अभी अल्लाह के नबी ने इस्लाम की दावत भी नहीं दी है लेकिन हजरत खदीजा ने अल्लाह के रसूल को रसूल मान लिया। और क्या कहती है कल्ला वल्लाही मा युज़ीक अल्लाह वला ऐ मेरे सरताज अल्लाह की कसम अल्लाह ताला आपको रुस्वा और जलील नहीं करेगा। इन्नका लतसिलुर रहीम आप तो रिश्तेदारों के साथ भलाई करते हैं व तुक्सिबुल मालूमात तो बेकार लोगों को काम दिला देते हैं व तुक्रित तैयबा तो मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं व तुनीदु अला नवाइबिल हक्की और आप तो हक के रास्ते में लोगों के काम आते हैं। ऐसे इंसान को अल्लाह ताला कभी रुस्वा न करेगा। अगर ये जिम्मेदारी अल्लाह ने आपके कंधों पर डाली है तो अल्लाह जरूर पूरी करेगा। तो खदीजा वो बीवी थी, अल्लाह के नबी कितनी मोहब्बत करते थे खदीजा से। खदीजा की बहन कभी घर आ जाती थी अल्लाह के नबी को ऐसा लगता था खदीजा आ गई। उनकी आवाज सुनकर के अल्लाह के नबी खदीजा को याद करते थे। गोश्त बनता था अल्लाह के नबी के घर में तो बेटियां बोटियां उसकी खदीजा की सहेलियों के घर में आती। हजरत आयशा को कभी रश्क होता था, हजरत आयशा ने कहा उन पर कह भी दिया कि अल्लाह के नबी खदीजा के अंदर से क्या था। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम नहीं समझोगी आयशा, खदीजा मेरी वो बीवी है वास्तवी बेनफ्सिहा व मालिहा। जब मुझे माल की जरूरत पड़ी खदीजा ने अपना माल मेरे लिए कुर्बान किया और खदीजा ने अपनी जान मेरे लिए लगा दी, अपनी जिंदगी मेरे पीछे। तो हजरत खदीजा की जिंदगी में आपको कुछ हजरत आयशा को देखा। इमाम सुहरी कहते हैं कि सारी दुनिया की औरतों का इल्म एक तरफ और आयशा का इल्म 210 हदीसों के रावी हजरत आयशा, जिन मसाइल में सहाबे किराम परेशान हो जाते थे आकर के अम्मा आयशा से डिस्कस करते थे मसले को हल। कितने ऐसे मसाइल सहाबा ने अम्मा आयशा के फतवे को सुना रुजू कर लिया अपनी बात से। हजरत आयशा ने उम्मत की औरतों को सबक कि तुम मसले मसाइल भी सीख सकती हो, ऐसा नहीं है कि घर गृहस्थी करने वाली औरत दीन के मसाइल को नहीं सीख सकती है। अगर औरत घर गृहस्थी कर सकती है तो औरत दीन भी सीख सकती है और दीन सिखा भी सकती है। ये अम्मा आयशा है हजरत अबू बकर का आखिरी भाई, इस तरह मत पर हजरत अबू बकर सिद्दीक। अम्मा आयशा अपने बाप को देखने के लिए जाती, बाप कमजोर है निढाल है बिस्तर पर पड़े हुए हैं, बेटी की शक्ल देखते हैं, बेटी हालचाल लेने आई है, बेटी आखिरी टाइम है बाप का सहारा पर ले आई है। मगर वो क्या लोग थे मेरे भाई, हजरत अबू बकर ने बेटी को देखा, पूछा बेटी ये बता अल्लाह के नबी के कफन में कितने को आखिरी टाइम है, बाप को ये फिक्र है कि मेरा कफन दफन सुन्नत के मुताबिक होगा कि नहीं। हमारे यहाँ मरने के टाइम इसकी फिक्र होती है प्रॉपर्टी का वारिस कौन होगा, बंटवारा कैसे होगा, बेटों को कितना मिलेगा, बेटियों को कितना मिलेगा, हमारे तो इसी पर फोकस होता है। वहां आखिरी टाइम में अबू बकर सिद्दीक बेटी से पूछ रहे हैं कि बेटी अल्लाह के नबी के कफन में कितने। अम्मा आयशा ने कहा अल्लाह के नबी के कफन में 3। क्या सबक मिला कि बेटी को इस काबिल बनाओ कि बाप मसला बेटी से पूछे। आज ऐसी बेटियां कहां हैं मेरे भाई, हजरत आयशा आपको सबक सिखा रही कि अपनी बेटियों को इस काबिल बनाओ कि जरूरत पड़े तो तुम्हें वो मसला बताए। उन्हीं वीडियो में हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला हजरत उमर की बेटी कहते बाप बाप का असर तो बच्चों के अंदर आता है। और मैं लिखते हैं कि हजरत हफ्सा मिसाल की थोड़ी तेज थी, जेनेटिक का स्वभाव होगा अल्लाह वाला कंफर्म तो नहीं कह सकते लेकिन एक मुशाहदा है कि माँ बाप का असर बच्चों पर आता है। हजरत हफ्सा की जुबान में कुछ तेजी थी। एक मरतबा अल्लाह के नबी ने किसी बात पर नाराज हो गए आप और हजरत हफ्सा को अलग करने का अपने इरादा कर और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी के पास, ये सही रिवायत है, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी के पास है और आपने कहा कि राजिब राजिब हफ्सा, ऐ अल्लाह के नबी आप हफ्सा को अपने आप से अलग मत कीजिए, हफ्सा से रुजू कीजिए। फइन्नमा सवामतुन हफ्सा बड़ी रोजेदार औरत है और रातों को जागने वाली और क़याम करने वाली औरत। आज ऐसी औरतें कहां हैं, आज ऐसी औरतें कहां हैं जिनके तहज्जुद पढ़ने की गवाही जिब्रील आकर के दे रहा है और जिब्रील
इस्लाम आकर के कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी हफ्सा पड़ी इबादत गुजारे पड़ी तहज्जुद गुजारे आप उनको अपनी जात से अलग कि हमारी बहनों को हमारी माओ को हजरत हफ्सा की सीरत पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगा कि हमारी माओ बहनों को हजरत उम्मे सलमा की सीरत पढ़ने की जरूरत नहीं है जिनसे बच्चा छीन लिया गया शौहर को अलग कर दिया गया बेचारी इस्लाम के लिए दीन के लिए उन्होंने क्या क्या नहीं किया और जब बच्चा उनके हवाले किया गया तो 480 किलोमीटर का सफर अल्लाह का नाम लेके अकेले निकल पड़ी मक्का से मदीना ये औरतें हैं नबी की बीवियां जिन्होंने इस्लाम के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया इन बीवियों में हजरत ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा जो गरीबों का इतना ख्याल करती थी कि उनका नाम पड़ गया उम्र मसा आज हमारे यहां इसी बनारस में बुढ़िया लाई एक मस्जिद उसकी तारीख को बताते हैं कि कोई औरत थी बुढ़िया लाई नाम की कोई औरत उसको एहतराम में बुढ़िया लाई कहते थे उसने वो जमीन वक्फ की थी मस्जिद की आज ऐसी औरतें कहां हैं मेरे पास साहबे किराम के दरमियान अपील होती थी चंदे की अल्लाह के नबी चंदे की अपील करते थे हदीस के अल्फाज है बुखारी के अल्फाज है औरतें अपने कानों के आयरन ईयर रिंग और अपने झुमके और अपने जो है जेवरात उतार के वो दे देती आज कहां है वो सदका खैरात करने का वो जज्बा आज खत्म हो रहा है हमारे साथ अल्लाह के नबी की उन्हीं बीवियों में हजरत ज़ैनब बिन्त जहश हजरत ज़ैनब बिन्त जहश कौन है ये अल्लाह के नबी की फूफी की बेटी खानदान भी आलीशान है खूबसूरत भी थी हजरत आयशा कहती है कि नबी की बीवियों में मेरी टक्कर की कोई थी तो ज़ैनब बिन्त जहश एक मकाम था हजरत ज़ैनब बिन्त जहश मगर आप ये देखिए कि हजरत ज़ैनब बिन्त जहश जब हजरत आयशा के ऊपर इल्जाम लगा झूठी तोहमत लगी और जब अल्लाह के नबी ने हजरत ज़ैनब से पूछा कि तुम्हारा क्या है यार भाई आज हमारे यहाँ कीमत आम बात है शिकवे शिकायत आम बात है बड़ी रोजेदार बड़ी नमाजी औरतों के अंदर भी कुछ ना कुछ शिकवे शिकायत की आदत तो होती है सास बड़ी मुत्तकी है लेकिन बहू के मुकाबले कुछ ना कुछ शिकायत तो कर ही देती है बहू बहुत नेक है लेकिन सास के बारे में दो चार अल्फाज तो बोल ही देती है यहां तो सौतन का रिश्ता है दुनिया का सबसे खतरनाक रिश्ता सौतन का रिश्ता माना जाता है कोई सौतन अपनी सौतन से कभी खुश नहीं होती यहां नौनों सौतने साथ में रहती मगर क्या मजाल है कि किसी ने किसी की नीबत की यह तो मौका था अपनी दुश्मनी निकाल सकती थी कह सकती थी कि हां अगर आयशा के ऊपर इल्जाम लगाए तो आयशा ने कुछ किया होगा बड़ा बेहतरीन मौका था मगर ज़ैनब बिन्त जहश कहती अपनी आंखों और अपने कान की हिफाजत करती हूं मैं आयशा के बारे में कोई गलत बात नहीं कह सकती मैंने जो आज तक देखा है मैंने उनके अंदर कोई बुराई ये थी नबी जुबान की हिफाजत किसको कहते हैं शिकवे शिकायत और कीमत से कैसे अपने आप को बचाया जाता है इसकी मिसाल देखनी है मेरे प्यारे साथियों को आप नबी की बीवियों का तो आज इस सिलसिले की यह आखिरी कड़ी और मैं यही मैसेज अपनी माओ बहनों को देना चाहता हूं कि नबी की जिंदगियों को आप पढ़ें बड़ी वृद्धें हैं बड़ी नसीहतें हैं कुरान करीम के 21वें पारे के लास्ट में और 22वें पारे के शुरू की जो आयतें हैं हर औरत को वो आयतें जरूर पढ़ना चाहिए हर माँ को वो आयतें पढ़नी चाहिए हर बेटे को वो आयतें पढ़ना चाहिए बहू को वो आयतें पढ़ना चाहिए सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 28 से लेकर के आयत नंबर 35 तक की आयत आप يا ايها النبي قل لازواجك ان كنتن تردن الحياه الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن واسرحكن سراحا جميلا یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب مسلمانوں میں خوشحالی آ رہی تھی جب یہ عذاب کی بات یہ آیت نازل ہوئی جب یہ بنو قریظہ کی بات یہ آیت نازل ہوئی مسلمانوں کے گھروں میں سونا چاندی آ گیا ہے مسلمانوں کے پاس دولت کی کوئی کمی نہیں تھی लेकिन नबी के घर की औरतें नबी की बीवियां वही टूटे फूटे मकान में रह गए अल्लाह के नबी की बीवियों ने अल्लाह के नबी से गुजारिश की ऐ अल्लाह के नबी हम आपकी बीवियां और हमारी जिंदगी इतनी सादा है अरे कैसा और किसरा की बेगमात तो बड़े ऐशो आराम से महलों में रहती हैं उनकी खिदमत में कमीजें लगी रहती हमारी खिदमत में तो कोई कमीज नहीं लगी ऐ अल्लाह के नबी ऐसा कब तक चले हमारे खर्चे कुछ बढ़ने चाहिए हमारी इनकम कुछ बढ़नी चाहिए हमारे घर में भी खुशहाली आनी चाहिए जरा ईमान से बताओ मेरे भाइयों जरा दिल पे हाथ रखें क्या मुतालबा गलत था क्या दुनियावी नुक्ते नजर से नाजायज था बिल्कुल जायज था गलत
खुशहाल जिंदगी गुजारने का सबको राइट है, अच्छे मकान में रहने का सबको हक है। मगर यहां मसला यह था कि आप नबी की बीवियां, आप इस उम्मत की आइडियल खवातीन, आपने ऐसा मुतालबा किया, इसका मतलब कि अब आपकी नजर भी आखरत पर नहीं है, आपकी नजर दुनिया पर है। आपको दुनिया की चमक दमक और दुनिया की सेट है वो ज्यादा प्यारी है। उस मौके पर यह आया सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 28 और 29, या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिका, ऐ नबी अपनी बीवियों से कह दीजिए, इन कुंतुन्ना तुरिदनल हयात दुनिया व ज़ीनतहा, अगर तुम्हें दुनिया की जिंदगी चाहिए, तुम्हें दुनिया की ज़ेबो ज़ीनत चाहिए, तुम्हें दुनिया की सज्जत चाहिए, फतअलैना तो आ जाओ, वो मत कुन्ना, मैं तुम्हें दुनिया की दौलत दे देता हूँ, दो चार अच्छे कपड़े सिलवा देता हूँ, अच्छी जिंदगी के कुछ मारो दौलत तुमको दे देता हूँ, वह सर्वे पूर्ण सराहन जमीला, और तुम्हें इज्जत के साथ, इंतराम के साथ, खुशी के साथ अपने घर से रुखसत कर देता हूँ, तुम्हें तलाक दे देता हूँ, फिर तुम नबी के घर में रहने के काबिल नहीं हो। तुम्हारी नजर में अगर दुनिया सब कुछ है, तुम्हें दुनिया की चमक चाहिए, दुनिया की दौलत चाहिए, तुम्हें ऊंची बिल्डिंग में रहना है, तुम्हें खिदमत करने के लिए गरीबों की जरूरत है, तो ठीक है, फिर नबी के साथ नहीं रह सकते, आपको यहां से रुखसत किया। गौर करो, ये आयत जब नबी की बीवियों के सामने पड़ी होगी तो उन पर क्या गुजरी होगी? हम तो ऐसे ही सिंपल सुन रहे ना, ये जिसके बारे में नाजिल हुई उनके दिल पर क्या गुजरी होगी? ये तो नबी की बीवियां हैं, इन्होंने कितने सुख दुख के अय्याम नबी के साथ गुजारे हैं, और आज कुरान अल्लाह ताला इस आयत में कह रहा है निकल जाओ नबी के घर से, नहीं रहना अब नबी के। वही कुंतुन्ना तुरिदनल्लाह व रसूलहु व दारल आखिरत फइन अल्लाह अअ'ता लिल मुहसिनात मिनकुन अजरन अज़ीमा, और ऐ नबी की बीवियों, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करती हो, रसूल से मोहब्बत करती हो, और आखिरत में अपना घर बनाना चाहती हो, तो नेकी के काम तुम करती रहो, उसको कंटिन्यू रखो, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए बहुत बड़ा सवाब तैयार करके रखा है। ये दो आयतें हैं जिसको आयत तखीर कहा जाता है। तखीर किस मतलब? ऑप्शन, च्वाइस, अल्लाह के अल्लाह ताला ने च्वाइस दी अपने नबी की बीवियों, चाहो तो दुनिया ले लो और चाहो तो नबी का साथ। अब जब ये दो आयतें नाज़िल हुई, अब गौर से सुनिएगा, अल्लाह के नबी सबसे पहले हजरत आयशा के सबसे ज्यादा मोहब्बत भी आप हजरत आयशा से करते, एक से ज्यादा अगर किसी की बीवियां हो तो शरीयत ये कहती है कि आपको सलूक सबके साथ बराबर करना, लेकिन हाँ दिल में मोहब्बत किसी की कम और ज्यादा हो सकती, इसीलिए अल्लाह के नबी अपनी बीवियों के दरमियान बंटवारा हर चीज का बराबर करते थे, लेकिन मोहब्बत के बारे में अल्लाह से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा ला तलुमनी फी मा ला अमलिक, ऐ अल्लाह जिस चीज का मैं मालिक नहीं हूं उस पर तू मुझे मलामत मत कर, उस पर तू मेरी पकड़ मत कर। दिल के अंदर हो सकता है किसी की मोहब्बत ज्यादा हो, तो हजरत आयशा से आपकी मोहब्बत बहुत ज्यादा, लेकिन आपने सलूक सबके साथ रखा, यहां तक कि आखिरी टाइम में मरजुल मौत में जब अल्लाह के नबी बीमार थे उस मौके पर भी आप बार बार क्या कह रहे थे, अइना अकूनु गदन, अइना अकूनु गदन, कल मेरी बारी कहाँ है, कल मेरी बारी कहाँ है, यानी आप इशारा दे रहे थे कि मैं अब अपने आखिरी अय्याम हजरत आयशा के घर में गुजारना चाहता हूँ, और सारी बीवियों ने खुले दिल से इजाजत दी कि ठीक है अगर आप हजरत आयशा के घर को गुजारना चाहते हैं, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं, कोई ऐसा। तो यहां पर आप देखिए अल्लाह के नबी सबसे पहले हजरत आयशा के पास, आयशा एक बात कहना है, अल्लाह के नबी क्या बात, आयशा कोई जल्दी नहीं, तुम अपना जवाब बाद में मुझे दे देना, सोच समझ के दे देना, अपने वालिदैन से मशवरा करके दे देना। ऐ अल्लाह के नबी क्या बात, कौन सा ऐसा सीरियस मैटर है कि आप मुझे सोचने समझने की मोहलत दे रहे हैं, वालिदैन से मशवरा करने का हुक्म दे रहे हैं, क्या बात है, मैटर क्या है? अल्लाह के नबी ने दो आयतें पढ़कर सुनाती सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 28 और 29, आयशा ये मैटर है, अल्लाह तुम्हें इख्तियार दे रहा है, चाहो तो मेरे साथ रहो, और अगर दुनिया चाहिए तो फिर मुझसे अलग हो जाए, लेकिन आयशा ये मुझे तुम सोच समझ के जवाब दो, इसके बारे में जल्दी नहीं, अपने वाले से समझ के। हम आयशा ने जो जवाब दिया है अल्लाह को कहती है, अफी हाजा अस्तक्बिलु अबविया,
اے اللہ کے نبی کیا کہہ رہے آپ؟ کیا یہ اس معاملے میں میں اپنے ماں باپ سے مشورہ کروں گی؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ اے نبی کی بیویوں تمہیں اگر اللہ سے محبت ہے، رسول سے محبت ہے اور آخرت میں گھر بنانا چاہتی ہو تو تم نبی کے ساتھ رہو اور نیکی کا کام کرتی رہو، اور آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ میرا آپشن کیا ہے، میری چوائس کیا ہے؟ میں اللہ کو چنتی ہوں، میں رسول کو نہیں چاہیے مجھے عیش و آرام کی زندگی، میں آپ کے ساتھ روکھا سوکھا کھا لوں گی، کمزور زندگی گزار لوں گی، تنگی کی زندگی گزار لوں گی، مگر مجھے اللہ پیارا ہے، مجھے اس کے رسول پیارا ہے، مجھے آخرت کا گھر پیارا ہے۔ یہ اماں عائشہ کے جواب، اور یہی جواب اللہ کے نبی کی ساری بیویوں نے، یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دارو بسن کا، یہ جو لقب پڑا رہا ہوں امہات المومنین، یہ کوئی معمولی لقب نہیں ہے، جو امت کی مائیں ہیں، یہ رسپیکٹ دنیا میں کسی اور کو حاصل نہیں، یہ امت کی مائیں ہیں، اور اپنی اپنے نبی کی زندگی میں بھی یہ امت کی مائیں تھی، اور کل جنت میں بھی یہ نبی کی بیویاں ہوں، ان کو یہ مقام اللہ نے دیا۔ اور جب نبی کی بیویوں نے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کھلے دل سے کہا ہمیں عیش و آرام کی زندگی نہیں چاہیے، ہم نبی کے ساتھ چھوٹے چھوٹے قبروں میں زندگی گزارنے کو تیار ہیں، ہم بھوکے رہنے کو تیار ہیں، ہم کمزور زندگی گزارنے کو تیار ہیں، تو اللہ نے اپنے نبی کی بیویوں کو پھر یہ مقام دیا۔ اللہ نے وہ سورہ احزاب کی آیت نازل کی جس میں اللہ نے اپنے نبی سے کہا اب آپ ان بیویوں میں سے کسی کو طلاق نہیں دے سکتے، یہ جو نو بیویاں آپ کے نکاح میں اس وقت ہیں آپ ان میں سے کسی کو طلاق نہیں دے سکتے، یہ نو بیویاں دنیا میں بھی آپ کی بیوی ہیں اور جنت میں آخرت میں بھی آپ کی بیوی ہیں۔ اللہ، اچھا اللہ اپنے بندوں کو، اللہ کا ایک قانون ہے، جیسا عمل کریں گے آپ اللہ ویسا ہی بتا دے، ان نبی کی بیویوں نے اللہ کی رضا کے لیے اپنا عیش و آرام قربان کیا، اللہ نے یہ آنر اور یہ مقام اور یہ احترام ان کو دیا، اللہ نے کہا تم میرے نبی کی بیوی دنیا میں بھی ہو اور آخرت میں بھی میرے نبی کی بیوی، تو ان امہات المومنین وہ عورتیں ہوئے۔ اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ امہات المومنین کی عظمت اور ان کے مقام کو جاننا یہ ہمارے عقیدے کا ایک حصہ ہے، اگر کسی ایک امہات المومنین میں سے کسی ایک کے اوپر بھی کوئی گندا کمنٹ کر دے، کوئی بےہودہ بات کر دے، کوئی بدتمیزی کر دے، اپنی سگی ماں کے ساتھ آپ بدتمیزی کر دیں تو شاید اتنا بڑا گناہ نہیں ہوگا، اگر آپ نے اس روحانی ماں کے ساتھ، اس ایمانی ماں کے ساتھ اگر آپ نے بدتمیزی کی تو آپ نے اللہ کے ساتھ دشمنی بولی ہے، اسے اللہ نے احترام اور عزت بخشی ہے، آپ اس کے ساتھ دشمنی کی، آپ کو قیامت کے جواب دیں۔ آج ایسے بھی بدتمیز لوگ دنیا میں موجود ہیں، باقاعدہ ان کے یہاں کلمہ ہے عائشۃ و حفصۃ فی النار، ان کے یہاں باقاعدہ کیک کاٹی جاتی ہے حضرت عائشہ اور حفصہ کے نام کی، ان کے ناموں پر چھری چلائی جاتی ہے اور جوتے چپلوں پر ان کے نام لکھے جاتے ہیں، انہیں عائشہ اور حفصہ سے اتنی نفرت ہے میرے پیارے ساتھیوں، اللہ ایسے لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچائے اور ہم سب کو امہات المومنین سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا۔ تو سورہ احزاب کی ذرا ان آیتوں کو دیکھیے، پھر ہم حضرت نمونہ کی سورہ حالات کا بہت زیادہ بیٹر نہیں ہے تو موقع سے بات کر کے بات کرتے ہیں۔ سورہ احزاب کی آیت نمبر 28 اور 29 آپ نے سنا، آگے بڑھیں، یا نساء النبی من یات منکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب ضعفین وکان ذلک علی اللہ یسیرا۔ اے نبی کی عورتوں، اگر تم نے کوئی کھلی ہوئی بے حیائی کا کام کیا، کوئی غلط کام کیا، کوئی گندا کام کیا تو تم کو ڈبل سزا ملے گی۔ آج کتنے لوگ ہیں کہتے صاحب سید لوگ ہیں، ساؤتھ میں کبھی کبھی میں جاتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب سید گھروں کی، جو لڑکیوں کے جو والدین ہوتے ہیں وہ رشتے کے لیے پریشان ہوتے ہیں، کوئی سید گھر کی کوئی لڑکی لینا نہیں چاہتا، کہتے ہیں سید گھر کی لڑکی لے لیں گے تو اسے اپنے گھر میں جھاڑو گروائیں گے، نبی کے خاندان کی لڑکی ہے اور وہ ہمارے گھر میں جھاڑو لگائے گی، بھائی ہم ایسی لڑکی کو بہو نہیں بنائیں، سید گھرانے کی لڑکیوں کے رشتے نہیں ہوتے۔ ساؤتھ میں نہیں ہوتے، آج لوگ اپنے آپ کو جو بھائی ایک تو یہ کنفرم ہی نہیں کہ واقعی میں وہ سید ہے نہیں، کہ اصل سید تو مکہ اور مدینہ میں ہونے چاہیے، وہاں بیچارے سید ہے نہیں، پر سارے سید ہندوستان میں آ گئے، یہاں قدم قدم پہ گلی گلی سید مل گئے۔ تو اب جو لوگ سید ہیں صاحب، ان کے لوگ ہاتھ پیر چھو رہے ہیں کہ صاحب یہ اولاد رسول، یہ نبی کی نسل کے لوگ ہیں، یہ سید لوگ ہیں، اب چاہے اس کا کیریکٹر کیسا بھی ہو۔ یہاں اللہ کہہ رہا ہے جس کا نبی سے جتنا تعلق ہے اس کی ریسپانسبلٹی بھی اتنی ہے، تم نبی کی بیوی ہو نا سزا تمہیں ڈبل ملے، تم نے اگر کوئی غلط کام کیا جو سزا عام عورتوں کو ملتی ہے تمہیں ڈبل ملے گی، یاد رکھو تمہارا مقام بہت اونچا ہے تو تمہاری ذمہ داری بھی بہت اونچی،
وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا اور اللہ تعالیٰ کے لیے ایسا کرنا بہت آسان کام ہے. اب یہاں سے قرآن کا 22 پارہ اسٹارٹ ہوگا. وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا. اور اے نبی کی عورتوں, جو تم میں سے اللہ کی فرما برداری کرے گی, رسول کی فرما برداری کرے گی اور نیک عمل کرے گی, ایسی عورتوں کے لیے ہم نے بہت بڑا ثواب اور جنت تیار کر کے رکھی ہے. ثواب بھی ڈبل ملے گا, نیکی کرو گے تمہیں زیادہ ثواب ملے گا تم, کیونکہ تمہارا مقام بہت اونچا. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء, اے نبی کی عورتوں تمام عورتوں کی طرح نہیں ہو. اور یہی اس سے نقطہ آ گیا کہ سماج میں وہ عورتیں جو عالمہ ہیں یا عالم کی بیوی ہیں ان کا مقام بھی عام عورتوں سے زیادہ ہے. جب عام عورتوں سے زیادہ ہے تو کپڑا جتنا سفید ہوگا نا اس پر دھبے اتنے تیز نظر آئے. اس لیے تمہاری رسپانسبلٹی بیٹی کی زیادہ ہے. قرآن کی کیا ہے تو تمام عورتوں کے لیے بہت بڑا میسج ہے جو کسی عالم کی بیوی ہے. یا نساء النبی, اے نبی کی عورتوں, لستم نکاحد من النساء, نبی جب نبی عام لوگوں کی طرح نہیں ہے تو نبی کی بیوی بھی عام لوگوں کی طرح. علماء کی بیویاں ہیں, ہو سکتا ہے علماء کی جو علمی زندگی ہوگی دعوتی زندگی. ہمارے اساتذہ کو آپ دیکھیے جامع صدقیہ میں, جو ہمارے اساتذہ پرسا پرس سے جنہوں نے حدیث کی کتابیں پڑھائی, جن کی پرائیویٹ جاب تھی معمولی تنخواہوں میں انہوں نے پوری زندگی گزارتی رہی. کیا ان کی عورتوں کے شوق سنگار نہیں تھے؟ کیا ان کی عورتوں نے کبھی خواہش کی ظاہر کی ہو کہ ہمارے بھی مہنگے مکانات ہو جائیں, مہنگے کپڑے ہمیں بھی نصیب ہو جائیں؟ مگر ان کے شوہروں کی اس سادہ سی زندگی کو ان عورتوں نے زندگی گزاری. یہ بہت بڑی بات ہے. بڑے لوگوں کے گھر کا ماحول بھی بڑا ہونا چاہیے, ان کی بیویوں کے دل بھی بڑے ہونے چاہیے. یا میسج ہے علماء کی بیویوں کے لیے, یا میسج ہے ان عورتوں کے لیے جو جامعہ رحمانیہ سے پڑھی ہیں, جو کسی دینی ادارے سے پڑھی ہیں, جو عالمہ ہیں, کہ آپ کا مقام بہت اونچا ہے. لستن نکاحت من النساء, آپ عام عورتوں کی طرح نہیں. ان تقیتن, اگر تم اللہ سے ڈرنے والی ہو, فلا تغتان بالقول, تو تم کسی اجنبی آدمی سے بات کرنے کے ٹائم نزاکت کے ساتھ بات نہ کرو. زبردستی اپنی آواز میں مٹھاس کرتے ہیں, پھیکی انداز میں بات, روڈ انداز میں بات, کسی غیر محرم سے بات کرنی پڑ جائے, نئی سڑک پر آپ چلے جائیں, دکانداروں سے عورتیں کس طریقے سے بات کریں. اپنے شوہر سے کبھی محبت سے بات نہ کرنے والی وہ دکانداروں سے ایسے پیار اور محبت کے لہجے میں بات کرتی ہے کہ اللہ کی بات. حرام ہے یہ چیز. اسلام بڑا ہی سینسیٹیو دین ہے میرے بھائیوں, اور اسلام نے سماج اور معاشرے میں بے حیائی کے چور دروازوں کو بند کیا جہاں تک ہماری اور آپ کی نظر. عربی کا شاعر کہتا ہے کہ بدکاری کی شروعات کلام سے ہوتی ہے. ابتسامۃ فکلام, پہلے مسکراہٹ ہوتی ہے پھر کلام ہوتا ہے. ایک معمولی سی گفتگو بدکاری کے چور دروازے کو. اللہ اپنے نبی کی عورتوں سے کہہ رہا ہے خبردار, اور یہ میسج نبی کی عورتوں کے ذریعے پوری امت کی عورتوں کو پہنچایا جا رہا ہے کہ خبردار, اگر کسی غیر محرم سے بات کرنی پڑ جائے. آج فیس بک کا زمانہ ہے, ایسے لوگ جو اپنی فیس بک پر ہمیشہ اللہ رسول کی باتیں کر رہے ہیں, دینی تصویریں اپلوڈ کر رہے ہیں, اب وہ کسی ہماری بہن کے ان باکس میں آ جاتے ہیں, سسٹر السلام علیکم, وعلیکم السلام, میں آپ کا دینی بھائی ہوں. یہ دینی بھائی کیا بلا ہے بھائی؟ یہ دینی بھائی کوئی بھائی نہیں ہوتا ہے. یہ دینی بھائی کوئی بھائی نہیں ہوتا ہے. دنیا میں ایک ہی بھائی ہوتا ہے جو آپ کا سگا بھائی ہے, باقی کوئی بھائی بھائی نہیں ہے. بات کیا ہے, یہ فیس بک کے جتنے بھائی ہیں نا ان کی حقیقت شیطان بہت جلدی سامنے لے آتا. تو یہ ہماری عورتوں کو سوچنا چاہیے, ہماری لڑکیوں کو سوچنا چاہیے. کزن سسٹرز ہیں, خالہ کے لڑکے ہیں, ان کے ساتھ آپ چیٹ کر رہی ہیں, ہماری خالہ کا لڑکا ہے, ہمارا کزن ہے, ہمارا بھائی ہے. بھائی نہیں ہے وہ آپ کا, بھائی نہیں ہے. خالہ کا لڑکا آپ کا بھائی نہیں ہے, چاچی کا لڑکا آپ کا بھائی نہیں ہے. اسلام کی نظر میں یہ سارے رشتے غیر محرم ہیں, اور آپ کے اور ان کے درمیان ایک لمٹ ہونی چاہیے. قرآن کہہ رہا ہے کہ ان سے بات کرنی ہے تو تمہاری آواز میں گچک. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ بدتمیزی ہو. فَيَطْمَعُ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ, اگر تم نرمی کے ساتھ اور لچک کے ساتھ کسی غیر مرد سے بات کرو گی, ہو سکتا ہے کہ اس کے دل میں شہوت کی بیماری ہو اور وہ تمہارے بارے میں کوئی غلط خیال کر بیٹھے. وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا, لیکن تم جو بھی بات کرو دستور کے مطابق کرو, صحیح کرو. اس کے بعد فرمایا
وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ اور اے نبی کی اور کو تم اپنے گھر کے اندر عزت کے ساتھ رہو. یہ بہت بڑی بات ہے. عورت کا اصل دائرہ کار اس کا گھر, وہ گھر والی ہے, اس کو گھر بنانا ہے. ٹھیک ہے, ضرورت پڑنے پر وہ پڑھنے جا سکتی ہے, پڑھانے جا سکتی ہے, وہ ضرورت پڑنے پر شاپنگ کرنے جا سکتی ہے, مگر عورت کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ باہر وہ جو ہے چوکڑی کرے اور باہر گھومے پھرے اور گھر کی ذمہ داری اس سے رہی. اس کی اصل ذمہ داری گھر کی. اور اسی کو علماء کہتے ہیں کہ ہر وہ پروفیشن, ہر وہ کام, ہر وہ پیشہ جو عورت کی گھر کی ذمہ داریوں کو متاثر کرے ایسا پیشہ نہیں کرنا چاہیے. اگر عورت ایسا کوئی ایسی کوئی جاب کر رہی ہے کہ بچوں کا حق نہیں ادا کر پا رہی ہے, شوہر کا حق ادا نہیں کر پا رہی ہے, ایسی جاب چھوڑ دے, نہیں کرنی ایسی جاب, نہیں کرنا ایسا کام جس کام کی وجہ سے آپ اپنے اپنے شوہر کو اپنے ہاتھ کی بڑی روٹیاں نہ کھلا سکیں, جس کام کی وجہ سے آپ اپنے بچے کو پڑھا نہ سکیں, اپنی بچیوں کے اوپر نظر نہ رکھ سکیں, ایسے کام کو چھوڑ دیجیے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ آپ کا کام, آپ کا گھر سنبھالنا ہے, آپ گھر کی ملکہ. اس کے بعد فرمایا وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ اور اے نبی کی عورتوں پہلے کی جاہلیت کی طرح بناؤ سنگھال کر کے نہ نکلا. دور جاہلیت میں عورتیں جب گھر سے نکلتی تھی خوشبو لگا کر کے نکلتی تھی, بےہودہ کپڑے پہن کر کے نکلتی. آج پھر وہی جاہلیت لوٹ کر کے اللہ نے کہا پہلے کی جاہلیت کی طرح پن سمر کر کے مت نکلو. اس کا مطلب کہ ایک جاہلیت اور آئے گی بعد میں اور وہ جاہلیت آ جائے, اور یہ جو جاہلیت ہے آج کے دور کی اس نے پہلے کی جاہلیت کو مات دے دی ہے. اب تو حالات یہ ہیں کہ بودی کے سر پر اگر دوپٹہ نہیں ہے تو دادی کہتی ہے ارے ہلکے کپڑے تو پہن لے, ماں نہیں کہتی. یعنی ایک جنریشن تو اب جا رہی ہے, وہ جو گھر میں کوئی غلط کام ہوتا تھا وہ اس کام پر ٹوکنے والی, اب وہ جنریشن کون بچی؟ اب دادیاں بچی ہیں, اب بوڑھیاں بچی. اب یہ جو دوسری جنریشن ہے ماؤں کی جنریشن, وہ بہت ساری چیزوں کو اگنور کر, لڑکی کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے اگنور, لڑکی بغیر پردے کی کر رہی اگنور, لڑکی کے ڈریس میں کوئی چیز نامناسب ہے اگنور. اب گھر میں ٹوکنے والی کون ہے؟ ماں نہیں ہے, دادی. اب ایک دور ایسا آئے گا اب یہ دادیاں دنیا سے چلی, اب جو نئی دادیاں ہوں گی وہ آج کے دور کی مائیں ہیں. اب بہت ساری چیزیں جو کل تک غلط تھی آنے والے دنوں میں اب ان غلط کو بھی کچھ غلط کہنے والا. یہ ہے میرے بھائی, یہ اس دور میں جائے. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى اے نبی کی عورت باہر سے عورت نقاب پہن کر کے نکل. ماں باپ نے یہ سمجھا کہ صاحب ٹھیک ہے ہماری ہماری لڑکی کو نقاب ملے گی, اور کالج میں جا کر کے وہ نقاب بھی اترا اور ساتھ میں شرم و حیا کی چادر, وہ کینٹین میں کسی لڑکے کے ساتھ کپڑے لڑا دیے, وہ کہاں کہاں گھوم رہی ہے, اللہ رحم کرے اللہ کی پر. تو بلا قبر میں جنا قبر ہو جل جائے گی جتنی بولا تو دور جاہلیت کی طرح بنا سکا. یہ کس سے کہہ رہا ہے؟ اللہ اپنے نبی کی بیویوں سے کہہ رہا ہے, اور ان کے ذریعے پیسے پوری امت کو دیا گیا. وَاَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَآتِينَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور اے نبی کی بیویوں تم نماز قائم کرو, تم زکات ادا کرو, تم اللہ کی اطاعت کرو, تم رسول کی اطاعت کرو. انما يريد الله ليذيبكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللہ تو یہ چاہتا ہے اے نبی کے اہل بیت, اے نبی کے گھر والوں, اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر طریقے کی گندگی کو دور کر دے اور تم کو پاک کو صاف کر دے, تمہیں متقی بنا دے, تمہیں پرہیزگار بنا دے. شیعہ حضرات اسی آیت سے استدلال کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اہل بیت سب معصوم ہیں. اب ان کے اہل بیت کا ایک تو اہل بیت کا کانسیپٹ ہی بالکل الگ ہے. وہ اہل بیت کس کو مانتے ہیں؟ حضرت علی کو, حضرت فاطمہ کو, حضرت حسن کو, حضرت حسین کو, باقی کسی کو اہل بیت نہیں مانتے. اب یہ بھی عجیب بات ہے نا, میرے گھر میں شادی کا کارڈ آیا عبد الغفار صاحب آپ اپنے فیملی کے ساتھ آئے, اب صاحب میں سب کو لے کے جاؤں, اپنے داماد کو لے کے جاؤں, اپنے نواسوں کو لے کے جاؤں ساتھ دے رہا ہوں اور اپنی بیوی کو نہ لے کے جاؤں, تو یہ تو مذاق ہو جائے گا صاحب. آپ کی فیملی میں تو سب سے پہلے آپ کی بیوی آتی ہے. روافظ کی ہاں اللہ کے نبی کی بیویاں اہل بیت میں شامل, صرف حضرت علی, حضرت فاطمہ, حسن, حسین اور ان کی نسل. اور یہ کہتے ہیں کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ اے نبی کی اہل بیت اللہ تم سے گندگی کو دور کرنا چاہتا ہے, اس کا مطلب کہ اللہ نے اہل بیت کو معصوم بنایا.
ये गलत अकीदा है, सही अकीदा ये है कि अल्लाह के बंदों में सिर्फ अंबिया मासूम है, फरिश्ते मासूम है और अंबिया मासूम है, बाकी नबियों की औलाद भी मासूम है, नबियों की औलाद भी मासूम नहीं है, अल्लाह के नबी के सहाबा भी मासूम नहीं है और न ही अल्लाह के नबी की बीवियों को मासूम। तो ये उनका गलत अकीदा था, उसको आप अपने ध्यान में। अल्लाह ने कहा कि ऐ नबी के अहले बैत, अल्लाह ताला तुमसे गंदगी को दूर करना चाहता है और तुमको वापस आना। तो ये नबी की बीवियां हैं मेरे प्यारे साथ। आखिरी कड़ी सिलसिले की हजरत मैमूना रजी अल्लाह तआला की, सन 7 हिजरी में जब अल्लाह के नबी उमरतुल कज़ा करके लौट रहे थे, तब हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला ने ये रिश्ता पेश किया। हजरत मैमूना कौन थी? हजरत अब्बास की साली थी। अच्छा, हजरत मैमूना की एक खास बात यह भी आ रही कि हजरत मैमूना की जो माँ थी उनका नाम था हिंद बिनत औफ। उलमा कहते हैं कि पूरे अरब में कोई ऐसी औरत नहीं थी जिसके दामाद इतने टॉप के हो जितने दामाद हजरत हिंद बिनत औफ। इनकी जितनी बेटियां थी सब बहुत बड़े बड़े लोगों से उनकी शादी हुई। अब इनकी एक बेटी हजरत मैमूना नबी की, एक बेटी उम्मे लुबाबा हजरत अब्बास की बीवी नबी के चचा की, एक बेटी उम्मे लुबाबा अस-सुग्रा हजरत खालिद बिन वलीद की मां थी, एक बेटी अस्मा बिनत उमैस हजरत जाफर की बीवी, उनके मरने के बाद हजरत अबू बकर की बीवी, उनके मरने के बाद हजरत अली की। यानी आप सोचिए कि अल्लाह के नबी दामाद हैं, हजरत अली दामाद हैं, हजरत अबू बकर दामाद हैं, हजरत जाफर इब्न तारिक अबी तारिक दामाद हैं, ये टॉप के सहाबा हैं और ये टॉप की हस्तियां हैं, ये सब हजरत हिंद बिनत औफ के दामाद। तो हजरत मैमूना की जितनी बहनें थी, कुछ बहनें तो उनकी सभी बहनें थी, एक ही माँ बाप से थी और कुछ बहनें उनकी सौतेली बहनें थी, माँ एक थी बाप अलग थे, लेकिन सारी बहनें सब बहुत बड़े बड़े लोगों के साथ जाई थी। ऐसे घराने और खानदान से हजरत मैमूना का ताल्लुक था। हजरत अब्बास की साली थी, हजरत अब्बास ने यह रिश्ता पेश किया, अल्लाह के नबी ने इस रिश्ते को कबूल किया और ज़िलक़ादा सन 7 हिजरी में जब अल्लाह के नबी उमरा करके लौट रहे थे उस मौके पर निकाह हुआ। और मक्का और मदीना के बीच में एक जगह है शरीफ नाम, मकाम शरीफ एक जगह है, उसी जगह हजरत मैमूना के साथ अल्लाह के नबी का निकाह हुआ और वहीं पर अल्लाह के नबी हजरत मैमूना के साथ एक दो रोज रहे और उसके बाद फिर वहां से आप वापस मदीना। तो हजरत मैमूना सन 7 हिजरी में, ज़िलक़ादा सन 7 हिजरी में अल्लाह के नबी के निकाह में आई और 4 साल का पीरियड उन्होंने, 4 साल के पीरियड में उन्होंने अल्लाह के नबी से बहुत कुछ सीखा और उम्मत को वो इल्म इन्होंने पहुंचाया। इनके जो भांजे थे अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, ये जब अल्लाह के नबी के घर में आते थे तो जाहिर है कि अपनी खाला के साथ सोते थे, अपनी खाला के गुजरे में रहते थे हजरत मैमूना के घर में। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास को जो दीन की बातें मिली वो खाला और खालू से, अल्लाह के रसूल से मिली और हजरत मैमूना से। हजरत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हु 76 हदीसों की रावी, और मैंने जैसा कि बताया कि वो 76 हदीसें फिक्ह ही हदीसें हैं, मसले मसाइल से रिलेटेड। अल्लाह के नबी की वफात के बाद भी इनके इल्म का दरिया बहता रहा, ये अल्लाह के नबी की हदीसों को बयान करती रही, उम्मत को सुनाती रही, ताबईन ने इनसे हदीसें रिवायत की, सहाबा ने इनसे हदीसें रिवायत की। सन 51 हिजरी में हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में हजरत मैमूना का इंतकाल होता है, और इंतकाल जब होता है तो हजरत मैमूना की ख्वाहिश होती है कि जिस जगह मेरा निकाह हुआ था और जिस जगह अल्लाह के नबी ने मुझे अपने निकाह में लिया था, मेरी ख्वाहिश है कि मैं आखिरी सांस वही लूं और फिर मुझे दफन भी किया जाए। चुनांचे हजरत मैमूना को दफन भी उसी जगह शरीफ में किया गया जहां वो अल्लाह के नबी के साथ निकाह में आई थी, वहीं पर उनको दफन किया गया और उनकी जनाजे की नमाज उनके भांजे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास। हजरत मैमूना का असल नाम बर्रा था, बर्रा के माने भी नेक औरत होता है, मगर अल्लाह के नबी ने के नाम बदल करके मैमूना रख दिया था। मैमूना का मतलब होता है बरकत वाली। आज ये अल्लाह के नबी की बीवियों की बात आई है तो ये जो नाम है अल्लाह के नबी की बीवियों, ये नाम भी बड़े प्यारे नाम, हमें अपने बच्चियों के नाम ये नाम तो रखना चाहिए। अब तो ये सब नाम लोगों को पुराने लगता है, किसी को आयशा नाम बताओ तो कहते रहे हमारे खानदान में तो आयशा है, लेकिन अगर एक आयशा है खानदान में तो दूसरी आयशा भी हो सकती। यहाँ आप सोचिए कि हजरत अली ने अपने बेटों के नाम अबू बकर और उमर के नाम, फिर हजरत अली के बेटे हसन और हुसैन भी अपने बेटों के नाम अबू बकर और उमर का, फिर उनके बच्चों बच्चियों के नाम आयशा हफ्सा उम्मे सलमा ज़ैनब, ये सब नाम रखे जाते। तो उन्होंने तो कभी नहीं एक्सक्यूज पेश किया कि साहब हमारे घर में पहले से ज़ैनब मौजूद है। तो ये माहौल भी बहुत गलत माहौल बन गया है, क्यों नाम रखता है?
ऐसा नाम रखना है जो खानदान में किसी ने ना रखा हो। तब नाम कहां से रखा जा रहा है? पाकिस्तानी नावियों से नाम रखा जा रहा है, पाकिस्तानी सीरियलों से नाम रखा जा रहा है, इंटरनेट पे नाम देके रखा जा रहा है। अब वो नाम ऐसे उल्टे सीधे नाम है कि अल्लाह की बना उनका नाम दुनिया, उसका मतलब दुनिया की किसी विषय में नहीं। उसको ऐसे नाम होते हैं, कभी कभी मुझसे लोग मिलते बोले सर इस नाम का मतलब बता दी, तो मैं इंटरनेट पर सर्च करता हूँ, इंटरनेट पर चला मजबूर होकर कहता है कि हमारे पास इस नाम का कोई मालूम मौजूद नहीं। तो नाम रखने में ये जो यूनिक नाम रखने की जो एक चलन चला है इसको खत्म कीजिए। नबी की बीवियों के नाम पर अपने बच्चों के नाम कितने नाम है, जुहैरिया, मैमूना, उम्मे हबीबा, उम्मे सलमा, आयशा, खदीजा, हफ्सा, ये सब बेहतरीन नाम है मेरे भाइयों की अपने बच्चियों के। तो हजरत मैमूना का नाम अल्लाह के नबी ने बदल करके बर्रा नाम था, इनका नाम आपने मैमूना रखा। और इस तरीके से अल्लाह के रसूल के निकाह में आने वाली ये आखिर बीवी, अल्लाह के नबी की तमाम बीवियों के हालात आपने मुख्तलिफ उलमा से सुने, उसके बीच में मेरा भी एक खिताब हुआ हजरत आयशा के ऊपर। मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा, अपनी माओ बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप वक्त निकाल करके अगर आप इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हुई हैं, मैं समझता हूँ सारी रिकॉर्डिंग इंटरनेट पर मौजूद है, आप एक एक करके सारी बीवियों के हालात को बड़े सबक है मेरे काम में, बड़ी गलत है। आज हमारा और आपका माहौल ये है, आज भी यहाँ एक प्रोग्राम है, अभी हमारे नाजिम साहब ने ऐलान किया, कल भी प्रोग्राम है, परसों भी प्रोग्राम है, तकरीरें तो बहुत सुन रहे माशाल्लाह, लेकिन हमारे यहाँ एक मिजाज है, एक एक तबका तो है जो तकरीरों को सुनता ही नहीं है, और एक तबका वो है जो तकरीर सिर्फ सुनता है, उसको फिर अमल की अमली जिंदगी में ढालता नहीं है। अल्लाह के नबी की बीवियां क्या करती थी, मैं एक मिसाल देकर बात करता हूँ। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला, ये अल्लाह के नबी की वो बीवी है, इन्होंने सुन्नत को कैसे जिंदा किया, इनके बाप का इंतकाल हुआ अबू सुफियान का, और इंतकाल के तीसरे दिन उन्होंने कहा खुशबू लाओ, मैं अपने कपड़े में खुशबू लगाऊं। लोगों ने कहा क्या बात है खुशबू क्यों लगा रही, कहा कि अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि औरत के लिए जायज नहीं है कि किसी के मरने पर तीन दिन से ज्यादा शोक मनाए, सिर्फ बीवी को ये इजाजत है कि वो चार महीना दस दिन तक वो शोक मनाएगी, मेरे बाप का इंतकाल हुआ है और आज तीसरा दिन गुजर चुका है, मैं आज खुशबू लगा करके लिए ऐलान कर दूं कि शोक का टाइम खत्म हो गया, कब मनाने का टाइम। ये थी नबी की बीवी उम्मे हबीबा। तो उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की एक हदीस है, सही मुस्लिम के अंदर यह हदीस मौजूद है, वो कहती है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो दिन और रात में 12 रकात नमाजें पढ़ता है अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत में एक घर बनाता है। ये 12 रकात नमाज कौन सी है, ये वही नमाजें हैं जिसको हम सुनने रवातिब कहते हैं या सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं। इसमें फजर की 2 रकात सुन्नत है, जोहर के पहले 2-2 करके आप 4 पढ़ के एक साथ भी पढ़ सकते हैं, जोहर के बाद 2 पढ़ना, फिर मगरिब के बाद 2 पढ़ना और ईशा के बाद 2। ये टोटल 12 रकात है, जो पाबंदी से ये 12 रकात नमाजें पढ़ेगा अल्लाह के नबी फरमाते हैं उसको जन्नत में रहने के। अब हदीस बयान करके बात करता हूं, लेकिन आगे सुनिए। उम्मे हबीबा कहती है फमा तरक्तुहुन्ना मुन्ज़ समितुहुन्ना मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब से मैंने ये हदीस अल्लाह के रसूल की सुनी है ये 12 रकात नमाज मैंने कभी छोड़ी। फिर उम्मे हबीबा से ये हदीस जो आगे रिवायत करे कंबर ताबी है, कंबर कहते हैं कि जब से मैंने उम्मे हबीबा से ये हदीस सुनी है मैंने ये 12 रकात कभी नहीं छोड़ी। फिर उनसे जो आगे रिवायत करे तबा ताबी, वो कहते हैं जब से मैंने ये रिवायत कंबर से सुनी है ये 12 रकात मैंने नहीं छोड़ी। यानी ये मुहद्दिसीन थे, ये अहले हदीस थे, ये असल अहले हदीस थे कि हदीस को सुना और उस पर प्रैक्टिकल अमल किया। अल्लाह के नबी ने 12 रकात की फजीलत बयान की है, अब ये 12 रकात मेरी जिंदगी का हिस्सा। अल्लाह ताला ऐसा अहले हदीस हम सबको दे, अल्लाह हदीसों की मोहब्बत हम सबके दिलों में पैदा करे। मेरी माँ और बहनों आज हदीसों को याद करने का चल रहा है। आज जामिया रहमानिया में औरतों के हिफ्ज का शोबा शुरू किया गया है, बहुत बड़ी अच्छी बात है, औरतों को भी कुरान का हाफिज होना, हदीसों को याद करना चाहिए। 2500 हदीसें हजरत आयशा को उनको याद थी तो उन्होंने उम्र को पहुंचाया। आज हदीसों को अगर याद करें और अपनी गुफ्तगू में बच्चों को बात बात में हदीस सुनाएं तो मैं समझता हूं उससे बहुत असर पड़ेगा। अल्लाह ताला हदीसों की ऐसी मोहब्बत हमारे मर्दों के अंदर भी और हमारी औरतों के अंदर पैदा फरमा दे। अल्लाह ताला जो हम पे बीमार है सबको शिफाए कामिल अता फरमाए, जो रोजी रोटी से परेशान है अल्लाह उनके कारोबार में बरकत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए, हमारे उलमा की हिफाजत फरमाए, हमारे दुआत की हिफाजत फरमाए, हमारे दीनी इदारों की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हमारे हर किस्म के ज़हनी और जिस्मानी हमारे अमराज और तकलीफों को अल्लाह ताला दूर फरमाए।
जो अपने से भाई रोजी रोटी से परेशान है, कारोबार से परेशान है, अल्लाह उनके कारोबार में बरकत नसीब फरमाए। रब्बुल आलमीन जो अपने से पहले खैर हज़रात हैं उनको अपने माल को अल्लाह के नाम सब करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इस किस्म की दीनी मजालिस को हमें मज़ीद कायम करने और इनमें अपने घर की ख़वातीन को भी लाने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन अपने नबी से, नबी के सहाबा से, नबी के अहले बैत से, नबी की बीवियों से सही और सच्ची मोहब्बत करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारे घरों में दीनदारी का माहौल पैदा फरमा दे, हमारे अंदर जो कमियां और खामियां हैं अल्लाह ताला अपने फजल व करम से उनको दूर फरमा दे, और अल्लाह ताला कयामत के दिन अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत हम सबको नसीब फरमाए, अपने नबी के हाथों जाने मौसम नसीब फरमाए। जब तक हम दुनिया में जिंदा रहें, इस्लाम पर जिंदा रहें, और हम सबका खात्मा ईमान पर हो, आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।